Welcome to the lecture 3 of Industrial Electronics Lab course. Yes, last time we stopped at this point where we were trying to understand op-amp as an adder, the first operation using operational amplifier. So let's try and understand this thing. This is the output where the load is connected. Typically a resistive load or something like that. Then if you remember the first year Norton's law, that is incoming current. So current at any node will be current leaving the node. So summation at current at any node is always zero. So अगर हम तीन करंट एस्यूम करें I1, I2 और I3 एंड दिस इज योर पॉइंट Vx, देन आई कैन राइट I1 प्लस I2 प्लस I3 इट्स सेम एज माय फीडबैक करंट बिकॉज ओपैम्स इनपुट इम्पिडेंस इज वेरी हाई. वी एज्यूम दैट जीरो करंट इज फ्लोइंग थ्रू द ओपैम्प, मतलब IF ही एक इकलौता करंट है जो Vx से बाहर जा रहा है. सो दैट्स व्हाई वी राइट दिस इक्वेशन. Now, because of the virtual ground, Vx is zero. So, I1 is V1 minus zero upon R1 or Rin. Then, I2 is V2 minus zero upon R2, which is again Rin. So, yes, Rin same hai. And I3 is V3 minus zero upon Rin. So, if all Rin are common, you can take them out. Now, the gain of the op-amp is minus RF by RIN into VIN. So what will happen is this minus by RIN will get multiplied. So your V out becomes like this. Now if you tune your RF and RIN as 1, then it becomes V1 plus V2 plus V3 as your minus V out. And then you can use your regular inverting amplifier to correct it so that it's become pure addition. So there is a gain also if you want to add with some gain, and the sign is also inverted. So this is how a summing amplifier works. So let's take an example where RF is 10 kilo ohm, R1 is 1 kilo ohm and R2 is 2 kilo ohm. We want to find out what is the VO. Now you can expect some similar kind of sums in your exams, but basically the different values of gains you have to calculate, that's it. So RF value is known, 10K. RIN, there are two of them. Once it is 1K, at that time gain is minus 10. And once it is 2K, at that time gain is minus 5. So if you see, it's a summing amplifier, that's why V out is equal to A1 into V1 plus A2 into V2. So minus 10 into 2 millivolt and minus 5 into 5 millivolt. And this becomes 25, this becomes 20. So total answer becomes 45 millivolt, but with the minus sign. Now for AC signal, this minus sign only indicates that the output will be out of phase, but for DC signal, the minus sign is actually if you apply 3 millivolt and you will get some minus 45 millivolt at the output. That means polarity is reverse. So that's why typically if you don't want negative amplification, then you have to put an inverter at the output of your op-amp circuitry, which could be a simple इन्वर्टिंग एम्पलीफायर विद गेन ऑफ 1. तो इसमें क्या करना होता है आपको, RF और R1 की वैल्यू सेम कर देनी है एंड दिस सर्किट बिकम्स योर नेगेटर और माइनस 1 मल्टीप्लायर. सो इफ यू अटैच दिस टू दिस इन सीरीज, देन यू विल हैव पॉजिटिव वोल्टेज एट द आउटपुट. नाउ वी विल सी हाउ ओपन कैन एक्ट एज अ सब्ट्रैक्टर, दैट इज हाउ वी कैन सब्ट्रैक्ट टू सिग्नल्स यूजिंग ओपन. So again, if you see current coming towards the branch is current leaving the branch. That's why I write IF equal to I1.
Now what is the value of I1? V1 minus VA upon R1. This time VA and VB are not virtually grounded, but VB is nothing but R4 upon current flowing through R4. So R4 upon R4 plus R2, इसको हम वोल्टेज डिवीजन लॉ भी बोलते हैं, इनटू वी टू. ये आपका वी बी हो गया, विच इज सेम एज योर वी ए. ओके, सो सेम एज योर वी ए. नाउ दैट्स व्हाई यू कैन यूज वी ए एंड वी बी इंटरचेंजेबली. नाउ आई टू इज सेम एज द करंट गोइंग थ्रू दिस, एंड आई एफ इज नथिंग बट बी आउट. ओके, वी ए. अब इसमें से कौन सा वी ए बड़ा है ऐसे अस्यूम कर लेते हैं हम. तो वी ए माइनस वी आउट अपॉन आर थ्री. अब वी ए बड़ा है क्यों अस्यूम किया हमने, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ द करंट ये हमने इस डायरेक्शन में लिया है. असल में करंट हमेशा वी आउट से वी वन की तरफ जाता है, पर बिकॉज ऑफ द डायरेक्शन वी राइट वी ए माइनस वी आउट अपॉन आर थ्री. नाउ इफ दिस इज द केस like using voltage division law, and if you substitute, if V2 is zero, then V out becomes minus V1 R3 R1, and if V1 is zero, then V out becomes the voltage division law into the gain, that is 1 plus RF by R1. And that's why if you try to simplify, you will land up at this equation. This is basically a superposition theorem acting one voltage source at a time, and then your final output is when both the output voltage sources are there. And if you simplify by choosing R1 equal to R2 and R3 equal to R4, most of your terms will get cancelled, and your V out is equal to R3 upon R1 into V2 minus V1. So even if you choose R3 equal to R1, then your V out is equal to V2 minus V1, and which is the equation for the subtraction. Now, this is another case where op amp is acting as a subtractor, but this particular case is called instrumentation amplifier because of the three op amp arrangement and large gain associated with the op amps. So if you see this circuit correctly, your inputs are directly fed to a non-inverting terminals of the op-amp, and there is a feedback resistor R2 from the top op-amp, which is same as R2 from the bottom op-amp, and this feedback resistor is not going to the ground, but they are going to V and VB points, which are not ground, but they are dependent on the what is the input voltage. So you can clearly assume that input voltage is coming around here. And then it's simple. So if you see this, this is just a circuit that we just draw, a simple subtractor. So instead of giving direct input to the subtractor inputs, we are actually using this op-amp arrangement. These are basically called as input buffers. So they extend the amount of current required by this particular circuit, which is a differential amplifier, to work, and then the magnitude of the current is increased so that voltage is not loaded, because some voltages at the input of this instrumentation amplifier are even in nanovolts. And you can imagine nanovolts, even if you give a 1 ohm resistor to it, it will have only current in nanoamperes, and that's why it becomes really difficult to process such signals. And that's why if you have low signals coming from your sensor, always use a instrumentation amplifier. The overall gain of this circuit is V2 minus V1, 1 plus 2R2 upon R1. Again, there is a huge derivation for this, but I'm not going into the details because that is not required for this particular course. But if you are interested, you can see in the book how it is derived. And if you need any help, I will guide you in that. Now, coming to the practical, I guess few batches has already done this. Few batches will do it today, and few will do it tomorrow and day after tomorrow.
So this is the practical what we are going to perform called op-amp as the integrator and op-amp as a differentiator. So what is the integration operation? So if you put an input as a rectangle or a constant, then the output becomes a triangular wave. And to achieve that, instead of putting RF in the feedback network, we put a capacitor. Now capacitor will slowly charge and then discharge based on the voltage applied at Vin. So remember, if you just apply a DC voltage here, what will happen? There will not be any discharge path and capacitor will eventually get charged, and that's why it becomes a open circuit, and then it will act as a open loop op-amp. But if you have a fluctuating or a AC signal at the input or a rectangular wave at the input, anything which is fluctuating at the input, output will be the integral of that input. Now, you might have seen in the practical, those who have performed, it is not exactly a smooth triangular wave, but it is kind of a charging discharging curve of the capacitor. And let's try and see how this integration operation happens. So voltage is equal to charge upon capacitance and voltage across. Sorry for disturbing you. So मुझे honestly op amp as a subtractor and adder मुझे नहीं समझा है. Okay. So अगर आप briefly एक बार वापस explain कर सकते हो ना तो अच्छा रहेगा. Okay. तो देखो तुम्हारे पास अगर एक सिग्नल है और तुमको उसमें दूसरा सिग्नल ऐड कराना है, तो यू गिव इट टू सम समेशन नेटवर्क एंड देन यू हैव बोथ सिग्नल्स टुगेदर, करेक्ट? दिस इज वन ऑफ कॉन्सेप्ट ऑफ एडर इज. नाउ बेसिकली बोथ सिग्नल्स हैज टू बी इन फेज टू गेट एडेड. नाउ if you just connect two wires together and try to feed it, what will happen is that when this cycle is in negative, and unfortunately let's say this cycle is in positive, the current will not flow through the output, it will go back to the other source. Okay, or there could be a shorting also. So just twisting two wires together and applying voltage V1 and V2, it will always the lower voltage of the two. You can assume it like if you have two batteries. Let's say I have a 3-volt battery and then I have a 9-volt battery. And if I twist them together, first thing it will cause a damage to this battery. It will load this battery and make it 3-volt. So you cannot add a voltage source just by connecting the two wires. You need a concept. Electricity will start flowing from the 9-volt battery to the 3-volt battery instead of adding. Yeah, it will actually damage the battery because the current flow is always towards the lower potential point. So right. You cannot basically just connect two wires to get an addition or subtractor. So you need something in between. That is what we are giving it. Because we use a op-amp circuit, because of this op-amp, what will happen is op-amp has a infinite resistance or mega ohm resistance between its two terminals. Okay, So now if I attach my voltage sources to these two terminals, it's safe for me. I'm sure that it will not load either of these sources. Now, okay. Second thing is op-amp has a gain of 1 lakh or something. So if I, whatever I give, it will always gonna saturate my op-amp. So this kind of arrangement is not good. Then I definitely need a negative feedback. So I have to connect a negative terminal to the output to reduce this the gain. This part I do not understand. How you reduce a gain by connecting a feedback? That is the question you have. Okay. So if you see, आपके पास एक बड़ा पाइप का फ्लो है, हाँ? और आपके पास एक छोटे पाइप का फ्लो है. Now आपने इस बड़े आउटपुट में से एक पार्ट निकाल के इसमें वापस डाल दिया. ओके, तो व्हाट विल हैपन, यहाँ का जो एक्चुअल आउटपुट फ्लो है वो कम हो जाएगा. ठीक है, अब हम
अस्यूम कर रहे हैं कि ये पानी वापस बह के इस डायरेक्शन में आएगा, पर ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये नेगेटिव फीडबैक है. इट विल ट्राई टू फ्लो इन दिस डायरेक्शन एंड इट विल इवन रिड्यूस द इनपुट. करेक्ट, क्योंकि यहाँ पाइप की डायमीटर तो उतनी है, तो प्रेशर बनाएगा किस पे? वो इनपुट पे, क्योंकि यहाँ से तो आ रहा था. ठीक है, तो ये नेगेटिव फीडबैक का रेजिस्टर या रेजिस्टर कनेक्टेड टू अ नेगेटिव टर्मिनल का मीनिंग ये होता है कि जब यहाँ पॉजिटिव साइकिल चलती है तो यहाँ से एक पार्ट ऑफ द करंट इसमें जाके यहाँ जो भी करंट चल रहा है उसको सब्ट्रैक्ट कर देता है. तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद क्या होता है, बेसिकली आप नेगेटिव टर्मिनल पे वोल्टेज बढ़ा रहे हो, यहाँ पे पॉजिटिव वोल्टेज चल रही है, तो आउटपुट जो है वो कम होना है. तो हम उसको रोकने के लिए रेजिस्टर लगाते हैं ऐसा? हाँ, नहीं, वो करंट इनफाइनाइट ये शॉर्ट कर देगा ना. अगर रेजिस्टर नहीं लगाऊंगे तो मैं शॉर्ट कर दूंगा, और कोई भी चीज के पैरेलल में अगर शॉर्ट लग जाता है तो करंट कहाँ से फ्लो होगा? शॉर्ट में से फ्लो होगा, तो आपका ओपैम्प आउट ऑफ पिक्चर चला जाएगा, है ना. सो दैट्स व्हाई हम यहाँ पे एक रेजिस्टर लगाते हैं जिसकी वैल्यू होती है RF. क्लियर विद दिस? यस. ओके, नाउ वापिस एक बार मैं समझाता हूँ कि नेगेटिव फीडबैक. अभी मैंने उल्टा ड्रॉ किया था, हम हमेशा नेगेटिव टर्मिनल ऊपर ड्रॉ करते हैं, यहाँ से आउटपुट वोल्टेज है. ठीक है, लेट्स से यहाँ पे मैंने 1 वोल्ट दिया है, गेन ऑफ द ओपैम्प 1 लाख है, तो यहाँ 1 लाख वोल्ट आ जाना चाहिए था. बराबर, 1 लाख वोल्ट तो आएगा नहीं, सैचुरेशन वोल्टेज आएगा विच इज -15 वोल्ट. ठीक है, अब यहाँ से जब मैं नेटवर्क कनेक्ट करता हूँ, सॉरी +15 वोल्ट क्योंकि पॉजिटिव गेन है, तो यहाँ से जब मैं नेगेटिव फीडबैक रेजिस्टर कनेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे होगा 1 वोल्ट, पर यहाँ पे अभी क्या आ जाएगा? ऑलमोस्ट 15 वोल्ट. करेक्ट, क्योंकि आउटपुट +15 था, तो नेगेटिव टर्मिनल पे अचानक वोल्टेज बढ़ जाने की वजह से आउटपुट जो है वो नेगेटिव डायरेक्शन में जाने लगेगा, एंड दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड नेगेटिव फीडबैक, बिकॉज इट इज इंक्रीजिंग द वोल्टेज. बिकॉज ऑफ दिस पॉजिटिव टर्मिनल वोल्टेज, इट इज इंक्रीजिंग द वोल्टेज एट दिस पॉइंट, दैट इज योर आउटपुट. But inherently, it is increasing the voltage at the negative terminal, which finally reduces the output, correct? And that's why the name negative feedback. Now, what happens in adder is you put two of them together. Now, if you don't want any gain, आपको अगर simple adder बनाना है, तो you can do this also. You apply V1 here, you apply V2 here. And at this point, you will have an addition of V1 and V2 plus some current reduction factor, which is R2 upon, let's say, dono R1 hai. So R2 upon R2 plus R1 times multiply factor ho jayega. Theek hai? Ab yahan pe R2 plus, matlab R2 plus something is always greater than R2. And that's why you see this term cannot be greater than 1 or not even a 1, because this denominator is always be greater. So what will happen is the addition or subtraction cannot be achieved with a gain of 1. It will be always less than something. So that's why, let's say, even if it is 0.9, I need some multiplying factor to make it 1, and that's why I need a gain on this side. And this gain is given by the op-amp. Okay? So, op-amp के पास खुद की gain है, जो कि हम control कर सकते हैं. पिछले वाले lecture में हमने सुना है कि RF upon R1 times gain होती है op-amp की. So, what happens is, if I draw this circuit of the adder, तो आप इस point पे current ले लो I1, इस point पे current ले लो V1. इस पॉइंट पे अभी कुछ मत लेना, लेट्स कॉल इट Vx. तो I1 की वैल्यू क्या होती है? ओम्स लॉ के हिसाब से वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस. ठीक है, सो कैन आई कॉल I1 एज V1 माइनस Vx? ये माइनस क्यों दिया मैंने? क्योंकि करंट डायरेक्शन ये अस्यूम किया मैंने, अपॉन R1. ठीक है, यहां तक क्लियर है? ये ओम्स लॉ है, इसमें और कुछ नहीं लगा. Similarly, can I write I2 as V2 minus Vx upon R2? Okay? Clear till this point?
ये दो इक्वेशन क्लियर है आपको? हाँ सर। अब नोडल एनालिसिस क्या कहता है? करंट कमिंग टुवर्ड्स द नोड मस्ट बी इक्वल टू करंट गोइंग आउट ऑफ नोड विच इज माय आईएफ। सो आई कैन इजीली से I1 प्लस I2 इक्वल टू आईएफ। ठीक है, नाउ वी कनेक्ट अ ओपैम्प टू इट। नाउ ओपैम्प हैज नो इनपुट करंट गोइंग इन, सो दैट इज द फर्स्ट एडवांटेज दैट वी गेट, दैट दिस करंट इज जीरो going into the op-amp. It's an assumption. Okay, it will have some micro nano ampere current going in because there is 1 mega ohm resistor. It's not actual infinity or open circuit. And that's why there will be some resistance. Okay, so this assumption, if it is zero, then this equation still holds true. And now I have grounded the other terminal, which was my positive terminal. Now there is no current flow between the two terminals, so we assume that both the terminals are at the same potential. That's why Vx is same as Vy, but Vy is grounded, and that's why though Vx is not physically grounded, we assume it to be virtually grounded, and that's the concept of virtual ground because there is no current flow between the two terminals. Okay, clear till this point? Awesome, clear. Yes, sir. Okay, now if this is 0 volt, I just have to replace 0 on both sides. So my I1 becomes V1 upon R1 and I2 becomes V2 upon R2. Okay, so I can easily write IF as V1 upon R1 plus V2 upon R2. Am I clear till this point? Now let's see what happens when you connect a feedback resistor RF, and then this becomes your VO point. So now VO, IF and zero. So what should be the current IF? IF should be equal to zero minus VO upon RF. Clear till this point? Okay, zero minus VF kyun likha? Kyunki direction aise tha. डायरेक्शन गलत है मुझे पता है, पर फिर भी हम डायरेक्शन के हिसाब से इक्वेशन लिखते हैं। सो नाउ इफ यू सॉल्व फॉर VO, यू विल एंड अप गेटिंग द सेम इक्वेशन दैट VO इज इक्वल टू क्या होगा, माइनस साइन उस तरफ ले लो, सो माइनस RF इनटू ब्रैकेट V1 अपॉन R1 प्लस V2 अपॉन R2। ठीक है, नाउ यू कैन ट्यून योर R1 एंड R2 सच दैट दे कैंसल आउट एंड योर फाइनल आंसर VO इज इक्वल टू माइनस इनटू ब्रैकेट V1 प्लस V2। तो जो एडिशन अपने को अचीव करनी थी वो हो गई ना, दैट्स व्हाई द सर्किट इज कॉल्ड एडर। प्रैक्टिकली कुछ नहीं हो रहा है, आपने दो पॉइंट एक रजिस्टर के थ्रू एक दूसरे से जोड़ दिए जिसकी वजह से करंट एड हो रहा है, एंड दैट्स व्हाई द एडिशन ऑपरेशन इज हैपनिंग। दैट्स ऑल, दिस इज द वर्किंग ऑफ द एडर। Now we go to the explanation for the subtractor. अगर adder clear हुआ है, किसी को और भी doubt है तो पूछ सकते हो। Okay, I guess. ठीक है। Anyway, जिनको नहीं समझा, they can re-watch this recording ना, I guess. फिर उसमें बाद भी कोई doubt है तो उस वक्त पूछ लेना। Now we come to the concept of subtractor. तो subtractor हमने ओपैम्प के बेस में ही सीख लिया है कि ओपैम्प की जो शुरुआत की कंसेप्ट है उसमें दो ट्रांजिस्टर लगा देते हैं हम ऐसे, व्हाट वी कॉल्ड इट एज डिफैम्प, डिफरेंशियल एम्पलीफायर। तो दो ट्रांजिस्टर जिनके एमिटर कॉमन कर दिए मैंने, और यहाँ पे एक सिग्नल देता हूँ मैं, यहाँ पे दूसरा सिग्नल देता हूँ। अब इन दोनों के बीच में कितना करंट फ्लो होने वाला है? अगर दोनों सिग्नल सेम है तो इन दोनों के बीच में करंट भी सेम होगा, जिसकी वजह से इन दो पॉइंट के बीच में वोल्टेज V प्लस और V माइनस के बीच में डिफरेंस जीरो रहेगा। हाँ, अगर दोनों सिग्नल के बीच का डिफरेंस बढ़ते जाएगा तो आइदर V प्लस बढ़ेगा या V माइनस बढ़ेगा, और इसकी वजह से आउटपुट में डिफरेंस बनते जाएगा। क्लियर विद दिस पॉइंट? तो सिंपल डिफरेंस एम्पलीफायर अगर बनाना है, आप कुछ मत करो, यहाँ पे V1 वोल्टेज दे दो, यहाँ पे V2 वोल्टेज दे दो,
तो आपका डिफरेंस एम्पलीफायर की वजह से आउटपुट जो है वीओ इज नथिंग बट ए टाइम्स, दैट इज द गेन ऑफ योर ओपैम टाइम्स वी टू माइनस वी वन. ठीक है, अब ये वी टू माइनस वी वन है या वी वन माइनस वी टू है, वो इंटरनली सर्किट बनाते वक्त ही डिसाइड कर लिया था कि एक को हम निगेटिव टर्मिनल पकड़ेंगे, दूसरे को पॉजिटिव. आइडियली अंदर कोई डिफरेंस नहीं है दोनों के, पर आगे चल के जब डी आई यू ओ होता है, मतलब अनबैलेंस आउटपुट होता है, तब इन दोनों में से एक को निगलेक्ट कर दिया जाता है. टिपिकली ये निगेटिव वाले को निगलेक्ट कर दिया जाता है, इसकी वजह से ये टर्मिनल निगेटिव बन जाता है. फिजिकली देखा जाए तो अंदर दोनों ही ट्रांजिस्टर को ही जा रहे हैं, पर जस्ट बिकॉज ऑफ द कॉन्फिगरेशन और वायरिंग, वन टर्मिनल इज कॉल्ड निगेटिव एंड अदर टर्मिनल इज कॉल्ड पॉजिटिव. ठीक है, इवन इफ यू टेक अ बैटरी टूडे एंड इफ आई आस्क यू टू ग्राउंड इट्स पॉजिटिव टर्मिनल, यू विल से दिस इज अ बैटरी ऑफ माइनस 1.5 वोल्ट इंस्टेड ऑफ प्लस 1.5 वोल्ट. तो आप जो रेफरेंस नोड लेते हो उसके हिसाब से ये वोल्टेज रहता है. अगर किसी ने तुमको बैटरी लाके दी और मैंने बोला ये बैटरी माइनस 1.2 वोल्ट की है, तो आई एम नॉट रॉन्ग बिकॉज आई हैव अस्यूम्ड दैट पॉजिटिव टर्मिनल इज जीरो, दैट्स व्हाई आई एम गेटिंग माइनस 1.2 वोल्ट. तो आपने डीएमएमपी भी अगर रेड और ब्राउन ब्लैक वायर उल्टे कर दिए तो आपको वोल्टेज निगेटिव में दिखाई देता है. क्लियर विद द डिफरेंस कंसेप्ट और डिफरेंस एम्पलीफिकेशन कंसेप्ट? नाउ इश्यू विद दिस इज योर ए इज 1 लाख. तो 1 लाख की गेन आप कोई भी चीज को दे दोगे तो वो ऑब्वियसली सैचुरेट कर जाने वाली है. तो उसको प्रॉपर वर्किंग कराने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, इस सर्किट को थोड़ा मॉडिफाई कराना पड़ता है. और वो मॉडिफिकेशन ऐसा है कि यू ड्रॉ योर ओपैम्प. ठीक है, पहली चीज तो 1 लाख की गेन चाहिए ही नहीं, तो आई विल गिव अ नेगेटिव फीडबैक. ठीक है, और फिर यहाँ पे एक आर रेजिस्टर लगा देता हूँ टू कंट्रोल दैट फीडबैक. सो दिस बिकम्स आर वन एंड दिस बिकम्स आर एफ, और इस एम्पलीफायर का गेन होता है माइनस आर एफ बाय आर वन. ठीक है, और दूसरी टर्मिनल पे सीधा वोल्टेज देने की जगह इसको भी एक वोल्टेज डिविजन के थ्रू दे दो, सो दैट यू कैन कंट्रोल द गेन ऑन दिस साइड. अदरवाइज क्या होता है, गेन नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का 1+RF/R1 रहता है. तो ये नंबर हमेशा 1 से बड़ा होने वाला है. इसको 1 मैं कैसे कर सकता हूँ कि अगर मैं बाहर और एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्रिएट करूँ जो कि ये मेरे रेजिस्टर से बनेगा, लेट से R3 और R2, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे वोल्टेज डिविजन लॉ अप्लाई हो जाएगा. तो तुम्हारा इनपुट सीधा यहाँ पे नहीं आके इनपुट यहाँ पे आएगा, और ये जो वोल्टेज होगा VV व्हाट वी कॉल, ये होगा R3/R2 इंटू Vin. ये बात भी आप क्लियरली समझो, अगर वोल्टेज डिविजन लॉ नहीं आता है तो थोड़ा मुश्किल है. आई कैन री एक्सप्लेन व्हाई दिस टर्म इज दिस, बट दिस इज अ वोल्टेज डिविजन लॉ. ठीक है, फर्स्ट ईयर में आपको पढ़ाया होगा. एंड जिसकी वजह से अब मैं इसको कंट्रोल कर सकता हूँ R3/R2+R3, एंड नाउ आई कैन मेक दिस टर्म गो एज 1. बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे आउटपुट VO क्या होना चाहिए, डिफरेंस बिटवीन V1 एंड V2. करेक्ट, सो दिस इज व्हाट आई नीड. आई डोंट वांट एनी गेन. सो हाउ टू अवॉइड अ गेन और हाउ टू अचीव अ गेन ऑफ 1 इन नॉन इन्वर्टिंग कॉन्फिगरेशन इज टू पुटिंग दिस एक्स्ट्रा सर्किटरी. क्लियर विद दिस सर? सर आपने बोला था कि एम्प अगर आप लोगों ने फीडबैक रेजिस्टर लगाया होता सर, तो जो करंट फ्लो जो ओपैम्प में जाएगा नेगेटिव वाले टर्मिनल पे, तो वो लाइक जीरो रहेगा ऑल्स ऑफ हाई इम्पीडेंस. तो अभी सर सर सुनो, ये तुम बोल रहे हो ना, ये लगाया आरएफ? यस सर, अभी इधर से नेगेटिव पे अपन ने करंट के लिए वोल्टेज दिया. तो फिर जो करंट है वो आरएफ के थ्रू फ्लो होगा ना, अंदर से फ्लो नहीं होगा, तो डिफरेंस कैसे करेगा? करेक्ट, तुम्हारा क्वेश्चन एकदम सही है. सी, यहाँ पे अगर मैंने वीओ अप्लाई किया और इन दोनों टर्मिनल के बीच में कुछ ओपन सोर्स है, ओपन सोर्स है, तो क्या हो रहा है तुम्हारा वीओ जो है, लेट से यहाँ कोई कुछ करंट फ्लो हुआ इनिशियली, ओपैम्प हमेशा ये करंट जीरो करने की कोशिश करता है सो दैट ये दोनों वोल्टेज सेम पॉइंट पे आ जाए.
जैसे ही तुम्हारा यहाँ लेट से यहाँ पे एक साइन वेव दिया था तुमने, पॉजिटिव साइकिल चल रही थी, पॉजिटिव साइकिल चल रही थी तो यहाँ उसकी एम्पलीफाइड पॉजिटिव साइकिल आ गई थी, ठीक है। पर ये जो वोल्टेज है, लेट से इस पॉइंट पे ये वोल्टेज था 1 वोल्ट, यहाँ पे वो वोल्टेज हो गया 3 वोल्ट, करेक्ट। तो 3 वोल्ट आने के बाद क्या हुआ, फटाक से यहाँ पे इस फीडबैक रेजिस्टर की वजह से आउटपुट पे यहाँ पे 3 वोल्ट आ गया, समझ रहे हो इस बात को? सर वो उधर 3 वोल्ट कैसे आया? क्योंकि तुमने एक वायर कनेक्ट किया, एक रेजिस्टर है बीच में, बराबर है, पर इस रेजिस्टर के थ्रू यहाँ से कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है। हाँ, अगर यहाँ से कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है तो इस पॉइंट का वोल्टेज और इस पॉइंट का वोल्टेज सेम होगा। हाँ, अगर वोल्टेज सेम है तो अगर वीओ पे 3 वोल्ट है तो यहाँ भी 3 वोल्ट होना चाहिए। सर वीओ पे वो 3 वोल्ट कैसे हुआ पहले, इनिशियली? इनिशियली ना, लेट से मतलब यहाँ पे पहले कुछ कनेक्शन ही नहीं था ना, लेट से ये था यहाँ पे वीओ पे लेट से 0, ठीक है। अब जैसे तुमने इनपुट वोल्टेज दिया, विदाउट इनपुट दिस सर्किट वोंट ट्रिगर इटसेल्फ, करेक्ट। सो यू हैव टू अप्लाई इनपुट समवेयर, तो ये इनपुट आया यहाँ के पॉजिटिव टर्मिनल पे, ठीक है। पॉजिटिव टर्मिनल पे जैसे ही वोल्टेज आया क्या हुआ, इसका खुद का गेन होता है 1 लाख का, तो जो भी उसने दिया वो उसको 1 लाख टाइम्स मल्टीप्लाई करके यहाँ पे ले आएगा, करेक्ट, क्लियर टिल दिस पॉइंट। तो यहाँ पे कुछ तो वोल्टेज आना एक्सपेक्टेड है। अब ये 3 जो है ये हाइपोथेटिकल वैल्यू है, 3 आएगा इसका कोई रीजन नहीं है। यहाँ पे 1 वोल्ट दिया तो आइडियली वहां पे 1 लाख आना चाहिए, पर इट्स ओके, लेट्स अस्यूम कुछ भी यहाँ वैल्यू है तो वो कुछ भी वैल्यू यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगी, और जैसे ही ये वैल्यू 1 वोल्ट को क्रॉस कर जाएगी तुम्हारा आउटपुट जो है वो अपने आप निगेटिव हो जाएगा। समझ में आया तुमको? हाँ सर। और जैसे ही ये निगेटिव हो जाएगा वापस करंट जो है निगेटिव टर्मिनल पे निगेटिव अप्लाई करने से पॉजिटिव की तरफ जाने लगेगा, और यही प्रिंसिपल की वजह से ओपैम्प बेस्ड ऑसिलेटर भी क्रिएट कर सकते हैं हम, जिसमें आप अपने आप विदाउट गिविंग एनी इनपुट जस्ट एक स्लाइड नॉइज इनपुट आ जाता है कोई भी एक टर्मिनल पे एंड योर आउटपुट इज प्रोड्यूस्ड, ठीक है। तो बेसिकली ये स्विच होते रहता है, मतलब ये खुद को कंट्रोल करते रहता है। आप एक एस्यूम करो कि आपके हाथ में मैंने एक नॉब दिया है और मैंने बोला है कि मुझे 10 वोल्ट लाना है डीसी मीटर पे या जो भी आपका वोल्टेज मीटर है, एंड दिस इज माय कोर्स नॉब, मैं इसको घुमाऊंगा तो वोल्टेज बढ़ते जाएगा। सो लेट्स से व्हेन यू स्टार्ट द सप्लाई 0 वोल्ट था, तो मैं वोल्टेज बढ़ाते गया, जैसे ही मैं 10 के नजदीक पहुंचाऊंगा ऑब्वियसली मैं घुमाने का स्पीड तो कम करूंगा ही, पर एट द सेम टाइम मुझे आंखों को फीडबैक भी मिलेगा कि वो 10 वोल्ट के कितना नजदीक है, ठीक है। जैसे ही 10.2 वोल्ट हो गया आई विल टोटली स्टॉप रोटेटिंग दिस नॉब एंड रोटेट इन अ रिवर्स पे, करेक्ट। तो यही चीज यहाँ भी हो रही है, तुम्हारे ओपैम्प में जब पहले पॉजिटिव वोल्टेज गया था निगेटिव टर्मिनल को तो आउटपुट कम होना स्टार्ट हुआ, पर आफ्टर सम टाइम एज सून एज इट रीचेस इट्स निगेटिव टर्मिनल का वोल्टेज ज्यादा आउटपुट निगेटिव हो गया, तो नेगेटिव टर्मिनल पे इंस्टेड ऑफ गिविंग पॉजिटिव वोल्टेज यू आर स्टार्टिंग गिविंग नेगेटिव वोल्टेज, और जिसकी वजह से आपका जो आउटपुट है वो वापस पॉजिटिव की तरफ बढ़ने का। एम आई क्लियर विद दिस? सर तो अगर मैंने पॉजिटिव टर्मिनल को डीसी वोल्टेज इनपुट दिया तो क्या होगा? हाँ, देखो यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल को तुमने डीसी दिया, 1 वोल्ट डीसी दिया लेट्स से। नाउ इनपुट यहाँ पे कुछ भी कर लो चेंज नहीं होने वाला इस पॉइंट पे, तो लेट्स कॉल दिस VY पॉइंट टू बी अ फिक्स्ड 1 वोल्ट पॉइंट। नाउ व्हाट हैपेंस टू दिस टर्मिनल, इफ यू कनेक्ट अ फीडबैक टू दिस टर्मिनल जो आउटपुट है वो 1 वोल्ट की तरफ, 1 वोल्ट देने की वजह से 1 लाख की तरफ जाने के लिए शुरुआत करेगा, शुरुआत करते वक्त कहीं एक पॉइंट पे वो खुद 1 वोल्ट पे पहुंच जाएगा। देखो ये कुछ माइक्रो सेकंड में होता है इसलिए हम उसको सीआरओ पे देख नहीं पाते, पर एक्चुअली आउटपुट बढ़ते हुए जाएगा ना, 1 लाख वोल्ट आएगा आउटपुट पे तो भी इन फ्यू माइक्रो सेकंड ही पहुंचेगा ना। तो जैसे ही ये वोल्टेज 1 वोल्ट क्रॉस कर जाएगा व्हाट विल हैपन, इस पॉइंट का टर्मिनल वोल्टेज और इस पॉइंट का टर्मिनल वोल्टेज सेम हो जाएगा। तो जो 1 लाख की तरफ जा रहा है वो अपने आप बैक होके 0 की तरफ जाने लगेगा, बराबर है।
जैसे ही वो 1 वोल्ट के नीचे आ जाएगा व्हाट विल हैपन अगेन, यहाँ पे 1 वोल्ट के नीचे आया तो ये Vx पॉइंट का Vy पॉइंट का वोल्टेज बढ़ गया क्योंकि यहाँ पे अभी Vx पे लेस देन 1 वोल्ट है, तो अगेन इट विल स्टार्ट गोइंग टुवर्ड्स 1 लाख. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? एज सून एज इट क्रॉसेस 1 वोल्ट अगेन इट विल गो एंड दिस थिंग विल हैपन एंड इवेंचुअली दिस फ्लक्चुएशंस आर सो स्मॉल दैट यू वोंट नोटिस इट और इवन दे आर स्मॉल इन मैग्नीट्यूड एज वेल एज स्मॉल इन टाइम डोमेन. ठीक है, सो इफ यू चेक विथ लेट से तुम्हारे पास एकदम नैनो सेकंड वाला वोल्ट मीटर है जो नैनो सेकंड का सीआरओ है और वो कुछ नैनो वोल्ट में मेजर कर सकता है तो यू विल सी द फ्लक्चुएशन ऑन दिस लाइन, इट इज ऑलवेज देयर क्लियर, बट इट विल हैव अ स्टेबल आउटपुट एट द आउटपुट. मतलब अपने को वो स्टेबल दिखता है, फॉर अस नैनो सेकंड्स एंड नैनो वोल्ट फ्लक्चुएशन डजंट मैटर. उतनी तो हवा के एयर से भी आपको मिली वोल्ट में फ्लक्चुएशन मिलती है नॉइज. Are you clear? So that's why any negative feedback will always stabilize the op amp and it's always connected until and unless you need output to go into the saturation. वैसे भी कुछ op amp होते हैं, मतलब we will see its application later when the op amp is kept in open loop. अगर time मिला तो आज के lecture में वो सिखा देंगे हम. तो उसमें क्या होता है, op amp सीधा plus V set पे चला जाता है क्योंकि उसको feedback नहीं देते हम. यहाँ पे वोल्टेज दिया तो प्लस वी सेट होता है, यहाँ पे वोल्टेज दिया तो माइनस वी सेट हो जाता है. ओके, अंडरस्टूड द कंसेप्ट ऑफ नेगेटिव फीडबैक एंड वर्किंग ऑफ एडर एंड सबट्रैक्टर? यस सर. ठीक है, अगर फिर भी कुछ डाउट हुआ तो आई विल शेयर माय नंबर एट द एंड ऑफ दिस क्लास एंड देन यू कैन आस्क मी. सो वेयर आई वाज डिराइविंग द op amp as the integrator. So minus dv by dt, kyunki in dono ka agar differentiation main lunga to kya ho jayega, dq by c dt and then dq by dt is nothing but current i. theek hai, so this is the output ka differentiation. Now I is also I can derive as v in minus vx upon r in. So now I can substitute it here. So from these two equations, what I have is derivative dv out upon dt is nothing but v in upon r. Okay. Now if I integrate on both sides, what will I have? V out is equal to integral of v in, and that's why the name integrator. क्लियर विद दिस? ये सिर्फ इंटीग्रेशन किस वजह से हुआ, क्योंकि कैपेसिटर के अक्रॉस के वोल्टेज का ये इक्वेशन है. ठीक है, और दूसरी चीज dq by dt का इक्वल टू करंट होता है. ये दो चीजों की वजह से इंटीग्रेशन का ऑपरेशन हो रहा है. ये सिर्फ मैथमेटिकली होता है, प्रैक्टिकली कुछ नहीं हो रहा. कैपेसिटर चार्ज हो रहा है और डिस्चार्ज हो रहा है. हाँ, तो जिसकी वजह से यू कैन अस्यूम कि जब आपने पॉजिटिव स्क्वायर दी तो कैपेसिटर चार्ज हुआ, जैसे ही नेगेटिव वेव दी वो कैपेसिटर डिस्चार्ज हुआ, नेगेटिव पीक पे जाके पहुंच गया, वापस पॉजिटिव वेव आई तब कैपेसिटर वापस चार्ज होना डिस्चार्ज हुआ. तो इफ यू अप्लाई इवन अ रेक्टेंगुलर वेव टू योर कैपेसिटर हुज चार्जिंग टाइम इज मोर, यू विल गेट अ इंटीग्रल आउटपुट क्योंकि वो कैपेसिटर चार्ज और डिस्चार्ज होगा. क्लियर विद दिस? नाउ द ओनली इश्यू विद दिस सर्किट इज capacitance resistance. If you remember, XC is 1 over 2 pi FC, hai na? Or F for DC signal is 0 and that's why it becomes an open circuit. So what is the problem with this circuit is, if I connect a open circuit across op amp, only for DC I am talking about, capacitor DC के लिए open circuit बन गया, तो तुम्हारा RF का value हो जाएगा infinity, R1 का जो भी value रहेगा उससे फर्क नहीं पड़ता. Your gain is always minus infinity upon some value of R1. So this is a again saturation condition because A goes to infinity and that is not desired and that's why
to avoid this condition, you use a practical integrator where you connect a R2. So जब frequency कम है मतलब XC बहुत high value है उस वक्त R2 से current flow होगा, XC से नहीं होगा. Simple logic है, current हमेशा lowest resistance path लेगा. And after some point where your XC is same as R2 or even less than R2, then current will start flowing through C and then your C will come into the picture. Okay. And that particular point is derived by again same formula. Output gain should be XC upon R, क्योंकि आपका XC feedback में लगा है, पर अभी XC के parallel में R2 है. Okay. और XC को अगर आप substitute करोगे with 1 over 2 pi FC, then you will end up at this equation. Okay. And when the capacitor will come into the picture, this is the critical point. उसके पहले R2 का resistance बहुत कम होगा और इस frequency के बाद R2 का resistance ज्यादा हो जाएगा. So if you see this particular response, it looks like low frequencies are passed, high frequencies are not passed. And that's why it is also called as low pass filter, LPF. Am I clear with this? Now, yes, yes. Op-amp as a differentiator. So only difference between integrator and differentiator is you change the position of the capacitor and now you will have directly CdV by dt as your dq by dt. And again, if you substitute, you will get minus V out by RF, it's CdV by dt. So output is differentiation of the input. Again, इस केस में क्या हो जाता है? इस केस में जब F very high हो जाता है, तो ये चीज short हो जाती है. हा? और तब क्या होगा? RF upon R1 की जो value है, ये R1 zero की तरफ जाएगा, तो ये वापस infinity हो जाएगी. Correct? तो gain बढ़ते हुए जाएगा और एक point पे infinity मतलब saturation में ले जाएगा op-amp को. That's why आप इसके सीरीज में रेजिस्टेंस डालते हो, so that the short circuit is avoided. Okay? Again, if you see it carefully, if I apply square wave, even ये सब आगे का सर्किट छोड़ो, आप कैपेसिटर के स्टार्ट में अगर आप स्क्वायर वेव अप्लाई करोगे, तो आपको हमेशा आउटपुट पे इस तरह से पल्सेस आएंगी. रीजन क्या है इसका? कि कैपेसिटर पहले चार्ज होने की कोशिश करेगा, तो कैपेसिटर का इनिशियल रेजिस्टेंस बहुत कम होता है. तो जब भी आप DMM का टर्मिनल कैपेसिटर पे लगाते हो, तो पहले आपको शॉर्ट सर्किट का बीप सुनाई देता है, एंड देन दैट बीप गोज अवे, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस जैसे कैपेसिटर प्लेट पे चार्ज बढ़ता है, तब इसका रेजिस्टेंस बढ़ता है. इनिशियली कैपेसिटर का रेजिस्टेंस 0 ओम रहता है, फुल डिस्चार्ज कैपेसिटर का. एंड दैट्स व्हाई आपके यहां पे करंट का एक पल्स आएगा, और जैसे-जैसे कैपेसिटर चार्ज होना चालू होगा, आपका करंट जो है वो कम होते जाएगा. सो दिस इज द नेचर ऑफ द करंट. And at the end of the day, अगर तुम्हारा I1 ऐसा आ रहा है, तो तुम्हारा IF भी उसी नेचर का होगा, क्योंकि current coming towards node is current leaving the node, and that's why your output is an integral of input. And if you apply a triangular wave, you get a rectangular wave. If you apply a sine wave, you get a cos wave. A practical differentiator, again, ये resistor क्यों लगाया हमने समझा, पर इस capacitor की क्या जरूरत थी? Okay, so the reason being, jab initially matlab lower frequencies ka baat hoga, to ye capacitor kuch role hi play nahi karega. But at higher frequencies, what will happen? Jab lower frequency ke liye ye circuit open ho jayega, to feedback resistor, jo RF upon Rin hai, to ye value 0 ohm ho jayegi. Open hoga, tab ye infinity rahegi. मतलब for DC signal it is infinity, and to counter attack this your RF is limited अगर रहेगा तो ये gain zero हो जाएगी, and इसीलिए शुरुआत कुछ frequency के लिए op-amp काम नहीं करेगा. तो to counter attack this we have to put RF as a capacitor also, so that this becomes infinity upon infinity, like it cancels out itself and you will get a stable signal. So that's why even though a practical op-amp is a high pass filter, because of the second capacitor its response is controlled, because at the end of the day area under the curve or gain bandwidth product has to be a limited one, and that's why you need this second op-amp in the differentiator.
Now, to end this lecture, we will start with just a brief introduction to IC555. Now, it's a 8-pin digital IC. This is I am teaching directly because your next practical from Monday onwards will be on this IC. So it's a package made with integrated circuits, that is OPAM, and it is used to produce some particular time delays or oscillations. So let's see what is there inside this OPAM. But the major pinout is, first pin is 0 volt, second pin is trigger, third pin is output, fourth pin is reset, fifth pin is control voltage, sixth pin is threshold, seventh pin is discharge, and eighth pin is 3 to 5 volt. So what is all this, and we will go into the details. Right now, whenever you see a op-amp, there are two op-amps inside this, and the name IC555 timer. So why the name 555? If you see the internal layout, there are two op-amps which are in open loop. So ye bechare positive plus V set mein jate hai ya negative V set mein jate hai. They are connected through three resistors of 5K each, and that's why the name 555. And if you see this configuration, you have already seen such configuration in your instrumentation amplifier. Okay. Now, the output of these two op-amps are fed to a SR flip-flop. SR flip-flop ke agar set pe high voltage aayega to flip-flop set ho jayega, aur reset pe high voltage aayega to flip-flop reset ho jayega. And then the flip-flop output is finally connected to a reset. So, ye humne abhi digital logic mein padha nahi hai flip-flop. Jab padhenge us waqt main zyada detail mein samjhata hun. Par ye ek digital circuit hai. Op-amp jo hai wo analog circuit hai. Isiliye 555 का टाइमर का जो आउटपुट है फाइनल वाला क्यू से जो निकल के आता है दैट वी कॉल इट एज अ डिजिटल आउटपुट. सो वी विल सी व्हाट इज देयर इंटरनल लेआउट और डिटेल्स. लेट मी चेक हाउ मच टाइम इज रिमेनिंग इन दिस लेक्चर और एल्स वी शुड स्टॉप. इट्स ऑलरेडी 12:15. सो आई विल स्टॉप रिकॉर्डिंग एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी. अदरवाइज वी विल कंटिन्यू 555 नेक्स्ट टाइम.